लाइक ब्यूटी। क्या बात है। ईद मुबारक सना, ईद मुबारक सना, ईद मुबारक। भाईजान बहुत प्यारी लग रही है आप, लेकिन आप हमें अकेले इतनी ज्यादा अच्छी नहीं लग रही हैं, इसलिए हम चाहते हैं कि इस गुड़िया के साथ हम नजर वट्टू को भी बुला ही लें। हेलो गुड्डे को बुला लें, गुड्डे को बुला लें, प्यारे गुड्डे को। प्लीज वेलकम शोएब मलिक। ओ माय गॉड मलिक, क्या बात है, क्या बात है। ईद मुबारक, ईद मुबारक। आइए भाई, वाह, तालियां होनी चाहिए शोएब मलिक के लिए।